व्यूअर्स, कैसे हैं आप? ठीक ठाक खैरियत से। अभी कुछ दिन पहले मैं आपके लिए लेकर आई थी बहुत ज़बरदस्त किस्म की रेसिपी, होम रेमेडी, जिसे हम कहते हैं कि ऑरेंज की, जो आप लोगों को काफ़ी पसंद आई होगी। अब इसी से मिलती जुलती मैं ड्राई कफ के लिए लेके आई हूँ। ये भी बहुत ज़बरदस्त है। ये आपको दो तरीके से आपको फ़ायदा पहुँचाएगी। एक आपका ड्राई कफ ठीक करेगी, दूसरा आपका जो फैट है वो रिड्यूस करेगी, और आप बहुत ही स्लिम और स्मार्ट हो जाएंगे। क्योंकि अक्सर जब मेरा वेट बहुत ज़्यादा होता है तो फिर मैं यही यूज़ करती हूँ। एक कप पी लेती हूँ सुबह नहार मुँह, तो बहुत बेहतर हो जाता है मेरा। चलिए आइए शुरू करते हैं। होम रेमेडी जो है इसकी ड्राई कफ के लिए, ये हमारे पास लेमन है। दो हमने लेमन ले लिए, इसको हमने स्लाइसिस में काट लिए। और ये थोड़ी सी हमने अदरक ले ली, जिंजर, ठीक है, इसको भी हमने स्लाइसिस में काट लिए। ये एक बॉटल है और इसमें हमने हनी डाल दी है, सम हनी थोड़ा सा डालेंगे हम इसमें। तो आप देखिए कितनी जल्दी बनेगी। और आपने बिल्कुल भी बाज़ार से कुछ बाय नहीं करना, क्योंकि मेडिसिन होती है। अगर आपको फ़ायदा ना हो तो फिर आप ज़रूर डॉक्टर को दिखाएं, लेकिन पहले आप होम रेमेडी करके देखिए, क्योंकि इसके कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं है। चलिए ये देखिए, ये बॉटल है, ये इसमें हम लेमन डाल देंगे। ये लेमन डाल रहा वन बाय वन, और ये कुछ स्लाइसेस लेमन के डाले, कुछ हमने अदरक के डाले। फिर हमने लेमन डाला, और फिर हमने जिंजर के कुछ पीसेस डाले। अच्छा, मैं आपको ये बता दूं कि लेमन, क्योंकि हमने इसको पील ऑफ नहीं किया, तो इसके छिलके हमारे साथ हैं। तो इसको हमने किस तरह वॉश किया था, हमने नमक लेके अच्छी तरह इस पर खूब रगड़ा। इतनी अच्छी तरह रगड़ाई कि इसकी सारी गंदगी ख़त्म हो गई और जितने भी जरासीम थे वो चले गए। तो आप भी ये कीजिएगा। और बॉटल जो है हमने स्टरलाइज़ की, आप भी स्टरलाइज़ कीजिएगा या हॉट वाटर से धो लीजिएगा, ठीक है। और ये बहुत अच्छा, बहुत फ़ायदा देगा आपको। एक जिंजर ली थी हमने, आप चाहें तो उसको हाफ़ कर सकते हैं, लेकिन मुझे जिंजर पसंद बहुत ज़्यादा है तो मैं इसे अच्छा खासा कर दूँगी। ये देखिए, अब इसमें हम हनी डालेंगे। मैं बॉटल से इसलिए डाल रही हूँ ताकि आसानी से जाए। ये देखिए, और कितना खूबसूरत, कितना लग रहा है, ज़बरदस्त। ये आप रात को सोते भी ले सकते हैं। अच्छा, ये आपने बॉटल फुल कर ली है। अच्छा, इस पर आप फिर कैप लगा देंगे, और कैप लगाने के बाद आप इसको कम से कम 2-3 दिन के लिए फ्रिज में रख देंगे। सॉरी, सबसे इस तरह कीजिएगा, ये खुद ही मिक्स हो जाएगा। और उसके बाद जब ये इसको कुछ दिन गुजर जाए, अगर आपको जल्दी चाहिए तो आप कम से कम एटलीस्ट एक रात तो रखिए इसे फ्रिज के अंदर। फिर आपने ये करना है कि आपने ये निकालना है और गर्म पानी लेके आपने, ये थोड़ा सा हॉट कलर नीम गर्म पानी आपने लेना है, ठीक है। और उसमें से आपने शहद जो है वो निकाल लेना है, जितना आपको चाहिए। और आप इसमें से एक, ये देखिए, अगर आप इसको और जायका आपने अच्छा करना है, या आपने एक अपना लेमन का पीस आपने, आप एक चाहे 2 चाहे आप डाल लें, और इसमें थोड़ी देर के लिए इसको नीम गर्म पानी में छोड़ दीजिए। सुबह के टाइम अगर आप निहार मुँह से ले रहे हैं तो फिर आप इसे ऐसे ही लीजिएगा, वरना आप अगर किसी और टाइम ले रहे रात को तो आप थोड़ी सी पानी में डाल सकते हैं, जो आपको टेस्ट डेवलप हो जाएगा। तो बहुत ही ज़बरदस्त रेसिपी है, रेमेडी है, और ये रेमेडी आप ज़रूर बनाइएगा। आप स्टोर की कोई चीज़ बाय नहीं करें अभी, क्योंकि आप ये घर की चीज़ें हैं, घर की रेमेडी है, साफ़ सुथरी है, इसको यूज़ करें। फिर आप मुझे बताइए कि आपको कैसा लगा। और ये बहुत ही ज़बरदस्त है, ठीक है। और दुआ में याद रखिएगा, लाइक कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा और कमेंट्स में दीजिएगा, ठीक है। और आप, अगर आपके पास भी कोई ऐसी रेमेडी है तो मुझे आप ज़रूर कमेंट्स में बताइएगा।
अल्लाह हाफिज़। दुआ में याद रखिएगा, और जो भी काम आप शुरू करें, ख़ासतौर पे खाने पीने वाला जब आप खाने लगें, तो इसे आप जैसे मैं ये उठा रही हूँ, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम करके पीजिए, और पीने के बाद शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह ज़रूर कहिए। अल्लाह हाफिज़।